अस्सलामुअलैकुम खैरियत हजरत। हजरत कल मैंने एक ख्वाब देखा था कि जन्नत में सबके बकरे उछल कूद कर रहे थे। मेरा बकरा बहुत उदास था। क्या हजरत मेरी कुर्बानी कबूल नहीं हुई? जाओ एक बार अपना फ्रिज चेक करके आओ। फ्रिज चेक किया? हाँ, चेक कर लिया। क्या देख कर आए फ्रिज में? बकरे के 2 पाए मैंने फ्रिज में रखे देखे। जब बकरे के 2 पैर फ्रिज में हैं, तो बकरा बिना पैरों के उछल कूद कर लेगा?